अरे छोटू, तुम यहाँ पे क्यों बैठे हुए हो? क्या कर रहे हो यहाँ पर? आज मैं मैगी बना रहा हूँ। मैगी बना रहे हो? हाँ। मैगी कौन कौन खाओगे? आज मैं जंगल से ना जानवर लेके आऊंगा। जंगल से जानवर लेके आओगे हाँ। और उनको मैगी खिलाओगे हाँ। इन प्लेटों के अंदर? हाँ। हाँ, यहाँ पे तो प्लेटें भी खाली पड़ी हुई है। चलो, मैगी का पैकेट कौन सा है तुम्हारे पास? हाँ? मैगी का पैकेट कौन सा है? ये वाला मैगी का पैकेट है। हाँ। जानवर किस में लेके आओगे तुम? ट्रॉली। ओहो, तुम्हारे पास तो बहुत बड़ा ट्रैक्टर है। इससे यहाँ पे 3-3 ट्रॉली वाला ट्रैक्टर है तुम्हारे पास। हाँ। चलो, लेके चलो ट्रैक्टर को। चलो चलो। चलो चलो चलो। ओहो, रुको रुको, ये देखो यहाँ पे जानवर बैठे हुए हैं इधर। चलो, इनको बिठाओ इधर ट्रॉली के अंदर। बिठाओ इसके अंदर सीधा। बस बढ़िया। और दिखाओ, और एक और है डायनासोर। चलो, इसको बिठाओ। चलो चलो, उधर से घुमाओ, आराम से थोड़ा सा लंबा करके घुमाओ इसको, ट्रैक्टर को। चलो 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 चलो। वाह, तीनों जानवर बैठे हैं ट्रैक्टर के अंदर। चलो चलो, लेके चलो। चक्कर में नहीं मारना है, इधर मैगी बन रहा है तुम्हारे पास तो। चलो चलो, लेके चलो, और लेके चलो आगे। चलो, बस यहाँ पे रोक दो, बस बस। चलो, सभी जानवरों को उतारो नीचे। चलो, बहुत बढ़िया। और भी उतार दे दोनों को। ये कौन सा जानवर है? लॉयन? चलो लॉयन, तो यहाँ पे खड़े हो जाओ। खरगोश नहीं होगा। खरगोश इधर होएगा? ठीक है। लो तुम, बनाना स्टार्ट कर। चलो मैगी बनाओ। बन गई। मैगी बन गई? बन गई। ठीक है, चलो यहाँ पे रख दो, अभी खाएंगे सभी दिन मिलके, ठीक है।